हम शांत कबीला कहते थे, वो जो अन्याय सह लेता था लेकिन हथियार नहीं उठाता था। पर जब आग हमारे घरों में घुसी तब शांति किसी ने नहीं पूछी। उस रात आकाश भी लाल था, छतों पर लपटें नाच रही थीं, लोरी की जगह चीखें थीं, और मैं 10 साल का लड़का कांपते हाथों से अपने पूरे जीवन का अंत देख रहा था। मैं चिल्लाया, रोया, देवताओं से गुहार लगाई, पर कोई नहीं आया। सिर्फ धुआं आया, सिर्फ राख बची। मेरी माँ ने मेरा हाथ थामे हुए दम तोड़ा। मेरे पिता तलवार के बिना सीना ताने खड़े रहे और वहीं गिर पड़े। उस रात कुछ और भी जन्मा, कुछ ऐसा जो मौत से भी गहरा था। वो था मैंने अपने माता पिता की राख को नंगे हाथों से दफनाया, चांद की ओर देखा और कसम खाई, अब मैं अपने पिता का बेटा नहीं, मैं उसका रोका हुआ क्रोध हूं। साल बीत गए, उन्हें लगा मैं मर गया, पर मैं तो बस तैयार हो रहा था। अपने शरीर को धार दी, अपने मन को आग बनाया, अपने घावों को अस्त्र बनाया। उन्होंने खून से राज किया, मैंने साए में न्याय गढ़ा, और आज मैं फिर उनके सामने खड़ा हूं, अकेला, और उनके सिंहासन पर वही राक्षस जिसकी तलवार पर आज भी मेरे पिता का खून सूखा है। वो हंसता है तो वो कीड़ा वापस लौट आया, मैं उसकी आंखों में देखता हूं। तूने बच्चों को मारा, योद्धाओं को नहीं। आज तू पहली बार मौत से नहीं, मकसद से लड़ेगा। तलवारें टकराती हैं, जमीन कांपती है, रक्त बहता है, मैं गिरता हूं, पर यह गिरना वैसा नहीं है। वो चिल्लाता है, तू अब तक मरा क्यों नहीं? मैं मर चुका था। तभी मां की अंतिम सांस गूंजती है, धीमी, कांपती हुई। जीना चाहे कितना भी दर्द दे, लेकिन हार मत मानना बेटा। मैं उठता हूं, मेरी आंखों में चमक लौट आती है। अब दर्द मेरी कमजोरी नहीं, मेरी दिशा है। मैं चीखता हूं, ये उन सबके लिए है जिन्हें कोई याद भी नहीं करता। मेरी तलवार उसकी छाती चीरती है, नफरत से नहीं, न्याय से। साम्राज्य गिरता है, सन्नाटा लौटता है, पर इस बार ये सन्नाटा मेरा है। मैं आकाश की ओर देखता हूं, जहां एक समय सितारे भी लपटों से डरते थे, आज वे फिर से चमक रहे हैं। मैं अंतिम ज्वाला हूं, एक ऐसे परिवार की जो राख बन गया था।